तो हेलो गाइस, स्वागत है हमारी एक और नई वीडियो में। आज हम आपके लिए लेकर आ गए हैं गोदरेज कंपनी की वॉशिंग मशीन। देख सकते हो अंदर से कितना बड़ा साइज़ है, 9 केजी का साइज़ है। ये 9 केजी का मिलेगा आपको। इसका ड्रायर देख सकते हो आप कितना अच्छा है और इसकी फुल गारंटी रहने वाली है। 5 स्टार मिलेगी आपको, देख सकते हो। और गोदरेज कंपनी की टोल फ्री सर्विस मिलेगी आपको गाइस। जल्द से जल्द विजिट करें और बेस्ट प्राइस के अंदर हम आपको दे देंगे 5 साल फुल वारंटी।